साइबरफैन। तो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को 33 एक्सपेंसिव बर्ड्स लाई हूँ जो कि हैं पूरे वर्ल्ड के अंदर बहुत खूबसूरत हैं बट एक्सपेंसिव वो बहुत ज़्यादा है। कुछ मल्टी कलर्स के अंदर भी हैं बर्ड्स एंड कुछ 2 कलर्स के अंदर है, कुछ फुल ही 1 के अंदर कलर है, वाइट भी कलर है और भी बहुत ज़्यादा बर्ड्स हैं। ये आप लोग देख सकते हैं रेड एंड ब्लैक के अंदर है। ये बहुत कॉस्टली बर्ड है। इसकी जो प्राइस है वो है 30 to 35 लाख एंड जो ये वाला आप बर्ड देख रहे हैं इसकी जो प्राइस है वो है 35 लाख। तो गाइस ये भी ब्लू कलर के अंदर है। ये जो आप लोग ये जो जोड़ी देख रहे हैं तीनों, इनकी प्राइस है पूरे 40 लाख। जी हाँ गाइस, ये भी सेम वैसा ही बर्ड है जैसा आपने पहले देखा ना गाइस। अब ये सबसे ज़्यादा खूबसूरत बर्ड, इसकी जो प्राइस है वो है फुल 50 लाख। इसके जो बर्ड्स हैं वो भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। इसका कलर है कॉम्बिनेशन भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। ये वाला सब बर्ड देख रहे हैं 50 लाख के अंदर है जो कि है 50 लाख के अंदर 2 मिलते हैं। ये भी बर्ड देख सकते हैं ग्रे एंड ब्लैक के अंदर है। इसकी प्राइस है 15 to 20 लाख। ये जो गाइस आप देख रहे हैं क्यूट सा बर्ड, इसकी जो प्राइस है वो है 25 लाख। जी हाँ गाइस, ये भी आप लोग देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल सा बर्ड्स है। ये भी गाइस किस साइड है वही जो आपने बर्ड देखा जिसकी मैंने आपको प्राइस बताई थी 25 लाख। जी हाँ गाइस, ये वाला बर्ड देख सकते हैं, इसकी जो प्राइस है वो है पूरे के पूरे 35 लाख। गाइस ये वाला जो आप ग्रीन और येलो देख सकते हैं इसकी जो प्राइस है वो है 25 लाख। ये जो आप पैरट देख रहे हैं इसकी तो इतनी मतलब ख़ास प्राइस नहीं है, इसकी बस है 10 to 15 लाख के दरमियान। गाइस अब ये वाइट कलर के 2 जोड़ी आ रहे हैं जो है 30 लाख के अंदर 15 दोनों की प्राइस है। ये देख सकते हैं रेनबो कलर के अंदर यह है। गाइस आप लोग ये भी बर्ड देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल है एंड इट्स 2 कलर। गाइस ये वाला बर्ड देख सकते हैं, इसके अंदर 3-4 कलर्स हैं और ये बहुत अमेजिंग है। ये देखिए गाइस ये 3 कलर्स के अंदर और जो इसकी प्राइस है वो है 40 लाख। गाइस अब ये वाला बर्ड देख सकते हैं बहुत खूबसूरत है और इसकी जो प्राइस है वो है 50 लाख। ये जो आप देख सकते हैं ये भी वही है और इसकी जो प्राइस थी वो थी 25 to 30 लाख। ये जो आप देख सकते हैं ब्लू एंड ऑरेंज के अंदर है, इसकी जो प्राइस है गाइस वो भी है 50 लाख। ये देख सकते हैं गाइस ये भी सेम वैसा ही कलर का है एंड ये देख सकते हैं गाइस ये मल्टी कलर के अंदर है, मतलब कि रेनबो कलर्स के अंदर है। इसकी प्राइस है 35 लाख। ये देख सकते हैं इसकी जो प्राइस है वो है 15 लाख। तो गाइस आप लोग ये बर्ड देख सकते हैं, इसकी जो प्राइस है वो है तो गाइस इसकी जो प्राइस है वो है ये 60 लाख। ये देख सकते हैं ये हवा में उड़ रहा है एंड देन ये नीचे आके बैठ जाता है। ये देख सकते हैं इसके अमेजिंग कलर्स है। थैंक्स फॉर वाचिंग दिस आवर वीडियो, लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट प्लीज, बाय।